मार्केट का सबसे एडवांस रेफ्रिजरेटर जो कि डॉलन्स का आईओटी सीरीज में आ जाता है, जो कि आपको एक लग्जरी लाइफस्टाइल प्रोवाइड करता है। आए आज उस फ्रिज के बारे में बात करते हैं और उसके यूनिक फीचर्स के बारे में हम बात करेंगे। अगर इसकी फिजिकल अपीयरेंस की बात की जाए तो डॉलन्स का ये रेफ्रिजरेटर टेम्पर्ड ग्लास बॉडी में आ जाता है और ब्लैक ग्रे शेड में है, जो कि एक आपके किचन को प्रीमियम लुक प्रोवाइड करेगा। इसके साथ साथ इसके यूनिक फीचर्स की बात की जाए तो ये पाकिस्तान फर्स्ट आईओटी रेफ्रिजरेटर है। आप स्मार्टली मोबाइल से इसको ऑपरेट कर सकते हैं। होमवेज एप्लीकेशन से आप इसके कंप्लीट 4 स्मार्ट मोड्स ऑपरेट कर सकते हैं। अगर इसके स्मार्ट मोड्स की बात की जाए तो सबसे पहले इको मोड है, जो कि आपको मैक्सिमम सेविंग प्रोवाइड करेगा। सेकंड, अगर आप छुट्टियों पे जा रहे हैं, घर से जा रहे हैं, तो आपके पास वेकेशन मोड भी आ जाएगा, जिसमें ये फ्रिज अकॉर्डिंग टू नीड, अकॉर्डिंग टू यूजेज आपको कूलिंग प्रोवाइड करेगा। थर्ड, इसमें सबसे बेहतरीन मोड, अगर आपको इंस्टेंट कूलिंग चाहिए तो स्पेशल कूलिंग मोड भी इसमें आ जाएगा। फ्रिज में आपको इंस्टेंट कूलिंग प्रोवाइड होगी। इसके बाद सुपर फ्रीज मोड भी इसमें आपको देखने को मिलेगा, जो कि फ्रीजिंग में आपको इंस्टेंट फ्रीजिंग प्रोवाइड करेगा। इसके साथ साथ 3 सेकंड होल्ड पैनल लॉक भी आपको इसमें मिल जाएगा। वाईफाई ऑपरेटेड है और एक बहुत ही ज़बरदस्त और यूनिक प्रोडक्ट है। ये प्रोडक्ट इस टाइम सबसे एडवांस और सबसे लग्जरी प्रोडक्ट आ जाता है डॉलन्स का। अगर इंटरनल डोर की बात की जाए तो वाइड बॉडी में है, काफ़ी स्पेशियस आ जाता है। इसके अलावा सबसे यूनिक फीचर बस इतना ही नहीं, इसके साथ साथ आपको इसमें वेजिटेबल बॉक्स में 20 डेज तक नेचर लॉक टेक्नोलॉजी भी मिल जाएगी, जो कि 20 डेज तक आपके फ्रूट्स एंड वेजिटेबल को फ्रेश रखेगा। राइट साइड पे एंड लेफ्ट साइड पे बड़ी एलईडी स्क्रीन आप देख सकते हैं। एलईडी लाइट मिल जाएगी इसमें आपको। पावर कूल है, जो कि आपको मैक्सिमम कूलिंग प्रोवाइड करेगा और आपकी फ्रूट्स, आपके फूड आइटम को स्टेरलाइज भी करेगा और कूलिंग को सर्कुलेट करेगा। इसके अलावा अगर फ्रीज़र पोर्शन की बात की जाए तो फ्रीज़र भी एक वाइड बॉडी में आ जाता है। एलईडी लाइट इसमें भी आपको टॉप साइड पे मिल जाएगी। इसके साथ साथ सबसे जो बेस्ट चीज़ इस रेफ्रिजरेटर की है वो ये है कि इसमें ये रेफ्रिजरेटर आपके मोबाइल ऐप से कनेक्ट हो जाता है। लेट से डोर ओपन होगा तो आपके मोबाइल ऐप में ये आपको नोटिफाई करेगा कि डोर ओपन है। सेकंड, ये जो कस्टमर केयर डॉलन्स की है उससे ये रेफ्रिजरेटर डायरेक्टली कनेक्ट हो जाता है। अगर फ्रिज में कोई इशू होगा तो वो भी आपको आपके ऐप में बताएगा कि इसके इस पार्ट में ये